रहते थे रूम में रहते रहते एक दिन अचानक से शाम को साउंड आने लगा जोर जोर से, मतलब कान में साउंड आने लगा। हम पूरा डर गए, पूरा डिप्रेस हो गए, क्या हुआ, कहाँ से साउंड आ रहा है, हम खोज रहे हैं। बाद में मालूम चला मेरे अंदर से ही साउंड आ रहा है। आवाज के साथ साथ मैं कॉन्सेंट्रेट नहीं होता था, मतलब कहीं पे मन नहीं लगता था। यहाँ पे मेरा बीच कच्चा माल का बिजनेस है मैम, तो मन नहीं लगता था। मन नहीं लगने के कारण तो बहुत लॉस हुआ, मतलब दुकान नहीं खोलते थे टाइम पर, बिक्री नहीं करते थे, प्लस किसी से बात करने का मन नहीं करता था। मैं जैसे 10-15 दिन लगाते ही तब तक फर्क पड़ा नहीं। उस 15-20 दिन बाद मुझे ना ऑटोमेटिक साउंड पतला हुआ और चिड़चिड़ापन, माइंड से चिड़चिड़, पहले तो माथा से चिड़चिड़ापन खत्म हुआ, सबसे प्यार से बात करने लगे। उसके बाद हल्का हल्का साउंड मीठा होते गया और कमाल का साउंड कमा।